तो मित्रों, अब आ गया है सर्दी का मौसम। और सर्दी के मौसम में दो बीमारी बहुत परेशान करती हैं बच्चों को और वृद्धों को, और वो है खांसी। तो सर्दी में बच्चों को खांसी हो जाती है और वृद्धों को भी खांसी हो जाती है। और अस्थमा पेशेंट सर्दियों में बहुत परेशान रहते हैं। तो मैं खांसी के लिए और अस्थमा रोग के लिए आज जंगल में आया हूँ, ये बताने के लिए कि कौन सा पौधा अगर आप उपयोग में लाएंगे तो खांसी से और अस्थमा से, दोनों से आप अपनी बचत कर सकते हैं। तो ये पौधा है खोखली का। इसको खोखली बोलते हैं। खोखली इसलिए बोलते हैं, खोखों की बीमारी को ठीक करने में जो पौधा प्रयोग हो उसका नाम हमारे वैद्यों ने खोखली रख दिया है। तो ये है खोखली। और खोखली की पहचान देखिए ये इस तरह से होता है। इसके तना देखिए कितनी लंबा ये होता है। और इस पर ये देखिए ये बीज लगा हुआ है। ये बीज है, ये बीज लगे हुए। और ये पत्ते हैं इसकी। ये डंठल कितनी लंबी है और इसका पत्ता देखें अच्छी तरह से, आप देख लें। तो ये पहचान है खोखली की, इसका बीज और इसके पत्ते आप अच्छी तरह पहचान लें। तो कैसे यूज करना है? अगर खांसी हो जाती है बच्चों को तो केवल 5 दिन, और अगर अस्थमा का रोग है तो इसको 20-25 दिन यूज करेंगे, प्रयोग करेंगे तो बहुत आराम मिलेगा। तो उससे बचने के लिए मैं बता रहा हूँ। इसके ये 5 पत्ते ले लें, इसके बड़े बड़े 5 पत्ते ले लें। तो ये है एक पौधा। और देखिए ये है। तो ये पौधा के 5 कोई बड़े बड़े पत्ते ले लें। अगर ये छोटे हैं तो 10 पत्ते ले लें, और बड़े पत्ते हैं तो 5 पत्ते लें। अगर अस्थमा पेशेंट है तो 5 पत्ते पीस ले और उसमें 2 काली मिर्च डाले, 2 काली मिर्च मिला ले। और बड़े पत्ते हैं तो 5 पत्ते और छोटे हैं तो 10 पत्ते लेकर 50 ग्राम पानी में मिला ले और उसे सुबह पी ले। 1.5 घंटे तक कुछ ना खाएं तो आपको खांसी और अस्थमा से, दोनों से निजात मिल जाएगा। ये बहुत सीधा साधा फॉर्मूला है। तो ये 1-2 पौधे थे यहाँ पे तो मैं दिखा रहा हूँ। देखिए एक ये भी है। तो कैसे करना है एक बार और बता दूं मैं कि इसके बड़े पत्ते हैं तो 5 ले लें और 2 काली मिर्च मिला के पीस लें और 50 ग्राम पानी में मिला के छान के पी लें। तो पत्ते यूज करने से पहले धो अवश्य लें ताकि गंदगी दूर हो जाए। तो मैंने 2 प्रयोग बताए, खांसी के और अस्थमा के। दोनों में, खांसी में 5 दिन और अस्थमा में 20 दिन अगर हम प्रयोग करेंगे तो हमको एक बहुत बड़ा आराम मिलेगा। नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।